हेलो दोस्तों, आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और वीडियो में अंत तक बने रहिए। आपको अगर मेरी रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। अब हम अपनी रेसिपी में आगे बढ़ते हैं। हम मखानों को पहले रोस्ट कर लेंगे अच्छे से, जिससे कि मखाने थोड़े क्रिस्पी हो जाए और उन्हें धीमी आंच पर चलाते रहेंगे। अब ये हमारे मखाने क्रिस्पी हो चुके हैं। अब हम उस्ता को भी इसी तरीके से थोड़ा सा भून लेंगे। ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा इसे हल्की आंच पे भूनेंगे। ये किसी भी पसारी दुकान पे पुस्ता मिल जाता है और ये सेहत के लिए भी बिल्कुल अच्छा रहता है। अब इसको धीमी आंच पे हम चलाते रहेंगे धीरे धीरे, जैसा कि आपको दिख रहा है। अब ये हमारा पुस्ता भी हो चुका है तैयार। अब इसमें हम पानी डालेंगे। कढ़ाई में हम पानी डालेंगे और इसमें हमने थोड़ा सा गुड़ लिया है और उसको हम पानी में डाल के और ऐसे मिलाएंगे। इसको हम मिलाते रहेंगे। पानी हमको ज़्यादा नहीं लेना है, पानी हमको बस आधा चमचा या 1 चमचा के बराबर ही लेना है। अब इसको हम चलाते रहेंगे। जब तक ये गुड़ पानी में घुल ना जाए। धीरे धीरे हम इसको चलाते रहेंगे और हम एक प्लेट लेंगे, उसमें घी डालेंगे और उसे फैला लेंगे। अब ये हमने सारी प्लेट में इनको फैला लिया है अच्छी तरीके से, जिससे कि जो चिक्की हम बनाएंगे वो अच्छे से इस पे फैल जाए, चिपके नहीं। ये गुड़ की चिक्की होती है। ये हमारी अब बन के तैयार होने वाली है। अब हमने इसको देखना है कि ये गाढ़ी हो चुकी है। ऐसे थोड़ा सा घुमाते रहेंगे जिससे कि ये नीचे लगे ना। फ्लेम को हम कम रखेंगे। अब हमने जो रोस्ट किए थे गिरी, पुस्ता, मखाने, छुआरे और गोंद, इन सबको हमने घी में पहले तल लिया था और अब हम इसमें इनको डालेंगे। हम गुड़ को फोड़ के देखेंगे, ये एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी हो गया है और अब हम इसको इसमें डाल देंगे।
अब इसे हम इन सबको हम मिला लेंगे इसमें अच्छे से। अब ये हमारी चिक्की बनके रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। इसको हम व्रत में और अपने ब्रेकफास्ट में भी ले सकते हैं और इसे हम प्रसाद में भी बना सकते हैं। बहुत ही हेल्दी होती है। जैसा कि आपको दिख रहा है, ये बहुत ही हेल्दी होती है और इसकी मदद से हम इसको फैला देंगे। अब इसे हम अच्छे से फैलाएंगे और हम ठंडा होने के लिए इसे रखेंगे। अब ये हमारी चिक्की बनके तैयार है। इसे भी हम दूसरी थाली में फैला लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करिएगा। प्लीज़ अगर इसमें कोई कमी लगी हो तो ज़रूर बताइएगा। हम आपके लिए और अच्छी वीडियो ऐसे ही लाते